are you? I hope you all are fine. Children, today again I am back with a new study video and it is class UKG English first chapter and the name of the chapter is Sounds of Letters. Chapter name is Sounds of Letters. So children, let's start our today's English reading. चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपने आज की इंग्लिश रीडिंग. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में. वेलकम टू माय स्टडी क्लास. सबसे पहले बच्चों ये ग्रीन कलर के सर्कल पे जो 1 नंबर दिया गया है इसके बारे में बात करेंगे. ये हमारा 1 नंबर हमारे फर्स्ट चैप्टर के लिए यूज किया गया है. दैट मीन्स हम इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर रीड कर रहे हैं. तो आफ्टर नाउ लेट्स मूव ऑन द चैप्टर नेम. इट इज SOUNDS साउंड्स OF of LETTERS letters, sounds of letters. Once again, it is SOUNDS sounds OF of LETTERS letters, sounds of letters. Sounds आवाजें या ध्वनियाँ, ऑफ की लेटर्स या अल्फ़ाबेट. तो बच्चों से आपको पता है इंग्लिश में A to Z अल्फ़ाबेट होते हैं. तो उन A to Z अल्फ़ाबेट को हम एक अदर नेम से भी बोलते हैं या बुलाते हैं. वो अदर नेम है लेटर्स. तो A to Z अल्फ़ाबेट भी होते हैं, A to Z को हम लेटर्स भी कहते हैं. तो ये है साउंड्स ऑफ लेटर्स. साउंड्स आवाजें या ध्वनियाँ, ऑफ की लेटर्स या अल्फ़ाबेट. एक बार और रिपीट करेंगे. साउंड्स आवाजें या ध्वनियाँ, ऑफ की लेटर्स या अल्फ़ाबेट. ये है लेटर्स या अल्फ़ाबेट की आवाजें या ध्वनियाँ. इसको एक बार और रीड करेंगे. ये है लेटर्स या अल्फ़ाबेट की आवाजें या ध्वनियाँ. तो हमारा जो इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर है उसका नाम है लेटर्स या अल्फ़ाबेट की आवाजें या ध्वनियाँ. आफ्टर दैट नाउ लेट्स मूव ऑन द चैप्टर रीडिंग. चलिए हम चैप्टर रीडिंग की तरफ चलते हैं. ये है WHILE while SPEAKING speaking ENGLISH English LETTERS letters GIVE give TWO TYPES types OF of SOUNDS sounds VOWELS vowels AND and CONSONANTS consonants. Once again, let's start. It is WHILE while SPEAKING speaking ENGLISH English LETTERS letters GIVE give TWO TYPES types OF of SOUNDS sounds VOWELS vowels A and D and CONSONANTS
consonants. Consonants. Sentence reading is: while speaking English, letters give two types of sounds, vowels and consonants. Once again, sentence reading is: while speaking English, letters give two types of sounds, vowels and consonants. While जबकि जब स्पीकिंग बोलते हैं, इंग्लिश अंग्रेजी, लेटर्स या अल्फ़ाबेट गिव देते हैं टू दो टाइप्स प्रकार ऑफ की साउंड्स आवाज़ें या ध्वनियाँ, वॉवल्स एंड और कॉन्सोनेंट्स फिर से एक बार बोलेंगे। वाइल जबकि या जब स्पीकिंग बोलते हैं, इंग्लिश अंग्रेजी, लेटर्स अल्फ़ाबेट या लेटर्स गिव देते हैं टू दो टाइप्स प्रकार ऑफ की साउंड्स आवाज़ें या ध्वनियाँ, वॉवल्स एंड और कॉन्सोनेंट्स। तो सेंटेंस है: जब अंग्रेजी लेटर्स या अल्फ़ाबेट बोले जाते हैं तो दो प्रकार की आवाज़ें दी जाती हैं या बोली जाती हैं। कौन सी हैं? वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। वॉवल्स को हिंदी में हम क्या कहते हैं बच्चों? वॉवल्स को हिंदी में हम स्वर कहते हैं और कॉन्सोनेंट्स को हिंदी में व्यंजन कहते हैं। और जो हिंदी के स्वर हैं उनको इंग्लिश में वॉवल्स और इंग्लिश में व्यंजन, जो हिंदी के व्यंजन हैं उनको इंग्लिश में कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। तो इस आफ्टर दैट नाउ लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट रीडिंग। अब हम दूसरी रीडिंग पे चलेंगे। तो नेक्स्ट रीडिंग है THERE, there, ARER, FIVE, 5, VOWELS, vowels, INN, ENGLISH, English, ALPHABET, alphabet. Once again, it is THERE, there, ARER, FIVE, 5, VOWELS, vowels, INN, ENGLISH, English, ALPHABET, alphabet. Sentences: there are 5 vowels in English alphabet. Once again, there are 5 vowels in English alphabet. तो there are वहाँ है मीन्स अभी आप इसको फिर जानेंगे। देयर वहाँ आर हैं 5 या 5। 5 को हिंदी में क्या कहते हैं हम? तो हिंदी में उससे कहेंगे 5।
वॉवल्स, वॉवल्स या स्वर। इन में इंग्लिश, इंग्लिश से अंग्रेजी। अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट या लेटर्स। फिर से कहेंगे देयर आर, वहाँ, देयर वहाँ, आर हैं 5, 5 वॉवल्स, वॉवल्स या स्वर। इन में इंग्लिश, अंग्रेजी, अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट या लेटर्स। तो वहाँ इंग्लिश, अल्फ़ाबेट या लेटर्स में 5 वॉवल्स हैं या 5 वॉवल्स हैं। तो अब हम देखेंगे कि इस जो ये सेंटेंस है, जो सेकंड सेंटेंस की इसका मतलब क्या है। आप बच्चों, आपको पता है टोटल इंग्लिश के जो अल्फ़ाबेट है वो कितने होते हैं? पता है? नहीं पता? तो चलिए मैं बताती हूँ। टोटल इंग्लिश में 26 अल्फ़ाबेट होते हैं और 26 अल्फ़ाबेट को अगर हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करें, वॉवल और कॉन्सोनेंट में, तो उन 26 में से 5 वॉवल्स होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट्स। तो अब 5 वॉवल्स कौन से हैं? वो हमें जो ये सेकंड सेंटेंस दिया है, इसके बाद वाले नेक्स्ट जो हमारे रीडिंग पार्ट है उसमें हमें पढ़ने को मिलेंगे, या उस पर हम जानेंगे कि वो जो 26 टोटल 26 अल्फ़ाबेट, ए टू जेड अल्फ़ाबेट में से 5 जो वॉवल जो डिवाइड होके अलग हुए हैं, वो वॉवल्स कौन कौन से हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर कोई एक पिक्चर दी गई है। तो पिक्चर में सबसे पहले हमें एक ओवल शेप के अंदर कुछ वर्ड लिख के दिया है, तो हम उस वर्ड को रीड करते हैं। आप भी ध्यान से सुनिएगा और उसे रिपीट भी करिएगा। तो ये है VOWELS। क्या है ये? VOWELS, ये है वॉवल्स। क्या है बच्चों? ये हैं वॉवल्स। अब इस ओवल शेप का जो यहाँ पे जो चित्र दिया गया है, उसके बाद इस ओवल शेप से बाहर हमें कुछ एरो निकलते हुए दिख रहे हैं ना आपको। और वो एरो ठीक कुछ नीचे जा करके यहाँ पे कुछ फेस के जो शेप दिए गए हैं, उनके ऊपर कोई हमें अल्फ़ाबेट दिए गए हैं, उनको इंडिकेट कर रहे हैं। तो चलिए हम देखते हैं जो हमारा ये ओवल शेप के जो हमारे वॉवल जो ओवल शेप के अंदर वर्ड है, उसमें जो फर्स्ट एरो निकल रहा है वो यहाँ पे किसके ऊपर आ रहा है? ये ब्लू कलर के बॉक्स के ऊपर आ रहा है। और उस ब्लू कलर के बॉक्स में कौन सा अल्फ़ाबेट दिया गया है, इसको तो आप बिल्कुल पहचानेंगे ना। तो ये कौन सा अल्फ़ाबेट है? ये है ए। लेकिन अब इस ए के नीचे आपको एक फेस का शेप भी तो दिया है, और वो फेस का शेप, जो फेस यहाँ पे शेप दिया गया है, उसका माउथ अभी बिल्कुल ओपन हो रहा है, बिल्कुल बड़ा सा खुला हुआ है। तो ये क्यों खुला है, चलिए मैं इसके बारे में भी आपको बताती हूँ। तो बच्चों, आप खुद अपने फेस पे भी ट्राई करेंगे। तो जब भी आप ए अल्फ़ाबेट, इंग्लिश का ए अल्फ़ाबेट आप रीड करते हैं या इंग्लिश का ए वॉवल आप रीड करते हैं, तो आपका मुंह भी बिल्कुल इस ही शेप में ओपन होता है। नहीं करा आज तक ट्राई, तो ट्राई करके देखिएगा। मैं खुद करती हूँ और मुझे बिल्कुल ये सेम जो फेस एक्सप्रेशन यहाँ पे मिल रहा है इस ए वॉवल को या इस ए अल्फ़ाबेट को रीड करने में, तो वही मुझे भी अपने फेस पे मिलता है। तो आफ्टर दैट नाउ कम आफ्टर, तो ये जो यहाँ पे जो फेस है, ये जब ए अल्फ़ाबेट रीड कर रहे हैं तो इनका माउथ एक्सप्रेशन कैसा आ रहा है? बिल्कुल बड़ा सा खुला हुआ। ठीक है। आफ्टर दैट नाउ लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट एरो। अब हम नेक्स्ट एरो पे जाएंगे। हमें फर्स्ट एरो और उसके नीचे जो अल्फ़ाबेट और जो फेस यहाँ पे दिया गया है उसके हमने एक्सप्रेशन रीड कर लिए। अब हम सेकंड पे आते हैं। तो सेकंड जो एरो है वो इस पिंक कलर के, लाइट पिंक कलर के बॉक्स को इंडिकेट कर रहे हैं। और फिर से सेम यहाँ पे भी एक फेस दिया गया है और फेस का माउथ एक्सप्रेशन भी आपको यहाँ पे दिया गया है। तो ये जो सेकंड पिंक, लाइट पिंक कलर का जो बॉक्स है, उसके अंदर जो हमारा अल्फ़ाबेट है वो है ई। तो ई जो है दैट मीन्स वॉवल्स के साथ, वॉवल के एरो में आ रहा है। तो दैट मीन्स ए के बाद हमारा नेक्स्ट वॉवल जो है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में वो है ई। तो अब देखिए, जब ये फेस एक्सप्रेशन हमें इसलिए दिया गया है ताकि हम लोग इसको ईजिली अपने खुद से हम इसको रीड करें और खुद से अपने जो हमारा फेस में जो माउथ एक्सप्रेशन आता है उसको हम पहचानें। जब हम ये ई वॉवल रीड करेंगे
तो हमारा जो माउथ एक्सप्रेशन होगा वो भी बिल्कुल इसी तरह से होगा। हमारे थोड़े लिप्स पीछे को जाएंगे और हमारा जो मुंह ए में बहुत बड़ा खुला था वो थोड़ा सा चौड़ा हो जाएगा और थोड़ा सा वो बंद, थोड़ा कम खुलेगा जब हम ए अल्फ़ाबेट रीड करते हैं उसकी अपेक्षा। उसकी जो कंपैरिजन में हमारा जो ई अल्फ़ाबेट रीड करने में या ई वॉवल रीड करने में माउथ एक्सप्रेशन होगा वो इस तरह का होगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट अल्फ़ाबेट पे मूव करते हैं। तो अब जो वॉवल से नेक्स्ट जो एरो आ रहा है वो आ रहा है इस लाइट ऑरेंज कलर के बॉक्स पे। तो इस बॉक्स के अंदर कौन सा अल्फ़ाबेट दिया गया है? इस पे दिया गया है आई। दैट मीन्स हमारा नेक्स्ट जो वॉवल है वो अल्फ़ाबेट में कौन सा है? आई। तो अब यहाँ पे जो ये फिर से यहाँ पे एक फेस दिया गया है, उसका जब आई रीड कर रहा है तो उसका माउथ एक्सप्रेशन किस तरह का हो रहा है? इस तरह का। तो आप खुद से रीड करिए। जब हम रीड करते हैं आई तो हमारा जो माउथ एक्सप्रेशन है वो बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही होता है। तो आप भी रीड करिएगा और खुद से अपने फेस एक्सप्रेशन को जो आपका मिरर है उसके पास खड़े होके देखिए तो आपको सेम जो माउथ एक्सप्रेशन है वो वहाँ पर को दिखेगा जब आप आई रीड करोगे। ठीक है। आफ्टर लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट अल्फ़ाबेट। अब हम नेक्स्ट अल्फ़ाबेट की तरफ चलेंगे जिसमें कि जो कि वॉवल से निकलने वाले एरो से इंडिकेट हो रहा है। जो कि ये एरो जिसको बता रहा है वो है यहाँ पर को जो ये बॉक्स है इसमें जो अल्फ़ाबेट दिया गया है वो है ओ, और उसके नीचे जो यहाँ पे जो फेस दिया गया है उसका माउथ एक्सप्रेशन कैसा हो रहा है? बिल्कुल गोल। वो कब हो रहा है? जब वो ओ अल्फ़ाबेट को रीड कर रहे हैं। और ये ओ अल्फ़ाबेट भी वॉवल्स वाले जो ये ओवल शेप का जो यहाँ पे ओवल शेप से जो एरो निकल रहा है वो उससे इंडिकेट हो रहा है। दैट मीन्स ये भी क्या है? वॉवल है। तो ओ हमारा नेक्स्ट वॉवल है और जब हम ओ वॉवल को रीड करेंगे तो हमारा माउथ एक्सप्रेशन इस तरह का होगा। आफ्टर इट नाउ लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट अल्फ़ाबेट। जो यहाँ से फिर से अब हमारा जो नेक्स्ट जो एरो आ रहा है इस वॉवल जो ओवल शेप की है जो यहाँ पे पिक्चर दी गई उससे जो वो एरो निकलना है वो हमारा किस अल्फ़ाबेट को इंडिकेट कर रहा है? वो कर रहा है ये जो बॉक्स दिया गया है इसके अंदर जो अल्फ़ाबेट है उसको इंडिकेट कर रहा है और वो अल्फ़ाबेट है यू। और यू के नीचे जो फेस जो आपको यहाँ पे फेस दिया गया है उसका जो माउथ एक्सप्रेशन है वो किस तरह का है? गोल। गोल तो उस पर हमारे लिप्स हो रहे हैं लेकिन उसको रीड करने हमारे लिप्स गोल हो रहे हैं लेकिन साथ में थोड़ा सा वो किनारे से भी कट हो रहे हैं। दैट मीन्स जब हम अपने मुंह से जब ये यू अल्फ़ाबेट को रीड करेंगे तो हमारा माउथ एक्सप्रेशन इस टाइप का होगा। हमारे लिप्स इस तरह से गोल राउंड शेप में होंगे और थोड़ा सा पीछे को जो है खिंचे हुए भी होंगे। और आप देख रहे हैं ये यू जो अल्फ़ाबेट है अभी वॉवल्स का जो ओवल शेप का यहाँ पे पिक्चर दिया है उससे बाहर जो आ रहा है उससे इंडिकेट हो रहे हैं। दैट मीन्स हमारा यू भी क्या है? वो एक वॉवल ही है। तो आफ्टर कंप्लीट दिस after complete these 5 vowels reading or after look this 5 mouth expressions, now let's move on the next reading। अब हम next reading की तरफ move करेंगे। तो हमारे next reading है जो नेक्स्ट रीडिंग है वो है हमारी ये AEIOU 5 वॉवल्स की रीडिंग। और उन 5 वॉवल्स में से हर एक वॉवल से बनने वाले फोनेटिक्स की रीडिंग। ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट जो वॉवल है वो है ए और उससे जो फोनेटिक बन रहे हैं वो हैं AD8। फिर से रीड करेंगे। ये है AD8। नेक्स्ट AG अक, AG अक, AM AM ANN APF AT at
A-T, at. After at, it's our A vowel or A vowel phonetic reading is complete. Now let's move on the next vowel, and the next vowel is E. ये E. Now after let's move on the E alphabet phonetic reading. हम इसके बाद E alphabet के phonetic reading पे आएंगे. तो ये है E-D, 8. E-D, 8. E-G, egg. E-G, egg. E-N, N. E-N, E-T, at. E-T, at. So after it's our E vowel or E vowel phonetic reading is complete. Now let's move on the next vowel, and the next vowel is I. So after complete I vowel reading, now let's move on the I vowels phonetic reading. अब I vowel की reading complete होने पे हम I vowel के phonetic reading पे आएंगे. तो ये है I B ib. I B ib. I D it. I D it. I G egg. I G egg. I N N. I N N. I P ip. I P ip. I T it. I T it. So after it is our I alphabet. Yeah, I vowel or I vowels phonetic reading is complete. Now let's move on the next vowel, and our next vowel is O. अब हमारा जो next vowel है वो है O. And after complete O vowel reading, now let's move on the phonetic O vowels phonetic reading. अब हम O vowel के जो phonetic है उसकी तरफ मूव करते हैं. तो ये है OB, OB. OB, OB. OD, odd. OD, odd. OG, og. OG, og. OLL, all. OLL, all. OP, op. OP, op. OT, ot. OT, ot. OW, o. OW, o. OX, ox. OX, ox. So after ox, it's our O vowel or O vowel phonetic reading is also complete. Now let's move on the next vowel. अब हम next vowel पे आते हैं. तो हमारा next vowel है U, और U vowel से बनने वाले U vowel के जो phonetic है वो है UB, up. UB, up. UD, at. UD, at. UG, ug. UG, ug. UN, un. UN, un. UP, up. UP, up. UT, at. UT, at. After that, it's our U vowel or U vowel phonetic reading is complete. So after complete U vowel or U vowel phonetic reading, it is our 5 vowels or 5 vowel or each one vowels and phonetic reading is also complete. हमारे 5 vowel और हर एक vowel के phonetic reading complete हुई, पूरी हुई. And after that, now let's move on the next reading. अब हम next reading की तरफ move करेंगे. तो चलिए, तो next reading है THE, the, LETTERS, letters, THAT, that, ARER, LEFT, left, ARER, CALLET, called, CONSONANTS, consonants. एक बार और हम इसको रीड करेंगे.
तो ये है THE द, LETTERS letters, THAT that, ARER, LEFT left, ARER, CALLET called, CONSONANTS consonants. So the sentence is the letters. तो हमारा सेंटेंस है the letters that are left are called consonants. तो ये है the letters that are left are called consonants. So the वह, the letters वह letters या वह alphabet, the वह letters या alphabet that are जो कि left छूट गए हैं, आर हैं कॉल्ड कहे जाते कॉन्सोनेंट्स या व्यंजन. दैट मीन्स बच्चों जो हमने अभी जो वॉवल रीड करे हैं, 5 वॉवल्स हमने रीड करे हैं, उसके बाद जो अल्फ़ाबेट या लेटर्स छूट जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? कॉन्सोनेंट कहलाते हैं. तो द लेटर्स दैट आर लेफ्ट, वह लेटर्स या अल्फ़ाबेट जो छूट गए हैं क्या कहलाते हैं? कॉन्सोनेंट कहलाते हैं. या हिंदी में अगर हम कॉन्सोनेंट को कहेंगे तो हम हिंदी में क्या कहेंगे? व्यंजन. तो वह लेटर्स या अल्फ़ाबेट जो छूट गए हैं वो क्या कहे जाते हैं? कॉन्सोनेंट्स कहे जाते हैं. अब इसके बाद हम नेक्स्ट पे आएंगे, नेक्स्ट रो पे. तो ये है HOW हाउ, MANY many, CONSONANTS consonants, ARER THERE there. Once again, HOW how, MANY many, CONSONANTS consonants, ARER THERE there. So how many consonants are there? How many consonants are there? तो बच्चों हाउ मैनी कितने कॉन्सोनेंट्स या व्यंजन आ रहे हैं देयर वहाँ. तो अब देखिए हाउ मैनी कॉन्सोनेंट आर देयर, वहाँ कितने कॉन्सोनेंट्स या व्यंजन हैं. तो बच्चों आप मुझे बताइए, आफ्टर टोटल वी हैव टोटल इन इंग्लिश वी विल रीड टोटल 26 अल्फ़ाबेट. हम इंग्लिश में टोटल 26 अल्फ़ाबेट रीड करेंगे. मैंने आपको शुरू में बताया था अगर वो 26 अल्फ़ाबेट में से 5 वॉवल्स को अगर हम सेपरेट कर दें या डिवाइड करके 5 वॉवल्स को अलग कर दें तो 26 में से 5 अगर हम लोग सेपरेट कर देंगे या डिवाइड करके अलग कर देंगे तो हमारे पास के बाद बचेंगे 21 अल्फ़ाबेट्स. तो 21 अल्फ़ाबेट्स जो बचे हुए हैं जो कि हमने इस 2 सेंटेंस में रीड करे हैं कि जो छूट जाते हैं वो कॉन्सोनेंट कहे जाते हैं. तो अब कितने कॉन्सोनेंट हैं? तो अगर हमारे पास आफ्टर दिस 5 वॉवल्स 21 अल्फ़ाबेट इज़ लेफ्ट. अगर हमारे पास 21 अल्फ़ाबेट छूटे हैं तो वो 21 अल्फ़ाबेट क्या कहे जाएंगे? हमारे कॉन्सोनेंट्स. तो टोटल हमारे पास 26 अल्फ़ाबेट होते हैं और 26 अल्फ़ाबेट डिवाइड होंगे 2 पार्ट्स में, वॉवल एंड कॉन्सोनेंट्स में. तो 5 वॉवल्स बनेंगे, बाकी 21 आर कॉन्सोनेंट्स, 21 कॉन्सोनेंट्स हो जाएंगे.
तो बच्चों, आपको कैसा लगा आज का मेरा वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए है तो आप इसको लाइक करेंगे और इसको फिर से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे और मुझे कमेंट्स भी देंगे आप। और साथ ही साथ मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप इसको सब्सक्राइब भी करेंगे और साथ में बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि मेरे जितने आगे आने वाले वीडियोस हैं वो आपको बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाएं। तो बच्चों, थैंक यू, बाय बाय एंड हैव अ नाइस डे।